गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम थर्ड पोईम पढ़ेंगे दा एकोइंग ग्रीन दा एकोइंग ग्रीन का मतलब है हरा भरा हुआ खेल का मैदान जिसमें बच्चे जो हैं वो खेल रहे हैं और जो ओल्ड पीपल है वो बैठे हुए हैं ट्री के नीचे उनको देखे खुश हो रहे já मतलब अजुआए कर रहे हैं और यह जो पोईम हैं विल्यम ब्लेक ने लिखी हुई है This poem is written by William Blake And the poem has been taken from Blake's Songs of Innocence Songs of Innocence में से ली गई है तो हम poem stanza करते हैं Poem का जो है three stanzas है First stanza, The sun does arise यह बिलकुल simple poem है और इसकी explanation बिलकुल simple है First stanza में sun arise यानि की सूरे उदे होने की बात की है और last stanza, The sun does descend और descend का मतलब होते है छिपना सूरज के छिपने की बात की हुई है तो हम point start करते हैं first stanza से The sun does arise and make happy the sky सूरे जो है वो उदे हुआ है and happy the sky और जो आस्मान है वो देख के खुश हुआ है The merry bells ring Mary bells मतलब जो church की घंटियां है वो बज रही है To welcome the spring Spring season का welcome करने के लिए स्वागत करने के लिए The sky lark and thrush the birds of the bush ये जो sky lark है and जो thrush है ये जो है birds है कहां के बुश बुश मतलब जाड़ी जाड़ी में जो ये birds and sky lark and thrush ये बहुत खुश है Sing louder around to the bells cheerful sound जो church की घंटियां बज रही हैं While our sports shall be seen हमारी जो खेले हैं वो देख रहे हैं On the echoing green जो green field है हरा बरा जो खेल का मैदान है वहां पे नजर आ रही है क्या sports Old John with white hair does laugh awake here जो old John है जो बुड़ा John नाम का एक आदमी है जिसके white hair है white ball है does laugh वो हस रहा है awake here मतलब tensions को भुला के मतलब अपनी tensions को अपनी worries को भुला के वो खुश हो रहा है sitting under the oak वो कहां पे बैठा हुआ है under मतलब नीचे oak tree के नीचे बैठा हुआ है oak tree जो है यह बहुत बड़ा पेड़ होता है 300 साल तक रहता है और यह यूरॉप में पाया जाता है among the old folk अपने friends के साथ जानी कि जो old उसके friend बुड़े जो दोस्त है उनके लोगों के साथ वो बैठा हुआ है they laugh at our play वो हमें देखकर खुश हो रहे हैं आगी है and soon they all say और वो कहते हैं such such were the joys वो कहते हैं कि क्या यह enjoyment है when we all girls and boys in our youth time were seen हमने भी देखी है जब हम youth time में अपने youth time में जब हम girls and boys होते थे अपने youth time में हम भी enjoy करते थे on the echoing green echoing green जो हरा भरा मैदान है वहाँ पर till the little ones weary no more can be married till the little ones का मतलब है है कि जो छोटे बच्चे हैं weary, weary का मतलब है tired weary का मतलब है tired वो तब तक खेलते रहते जो little ones है वो तब तक खेलते रहते जब तक वो ठक नहीं जाते no more can be seen can be married और जब वो ठक जाते हैं तो वहाँ पर फिर कोई भी नजर नहीं आता the sun does descend और जो सूरज है वो छिप जाता है descent का मतलब पहले बताया है चिपना and our sports heaven and our sports heaven और हमारी जो खेल है वो खतम हो जाती है round the laps of their mothers many sisters and brothers like birds in their nest are ready for rest कहते जब वो जो little ones है जो बच्चे हैं वो ठक कर कहां चले जाते हैं sisters जो brothers हैं वो अपनी मा की गोद में चले जाते हैं same उसी तरह पक्षी भी जो है अपने गोंसलों में चले जाते हैं rest के लिए and support no more scene on the darkening green और जो खेल है वो फिर जो अंधेरा वो ground अंधेरी dark जो green है area वहाँ पे वो नजर नहीं आती फिर खेले खतम हो जाती है